नमस्कार बंधु मैंने मिटू मिटू चैनल मिटू फार्मासी तरफ आपको स्वागत करुच्ची। बंधु मैंने आज गोटे सिरप विषय आलोचना करी मैकबेरी सिरप। मैकबेरी सिरप आपड़ जानूे जे कफ सिरप टी किंतु आउ को क्षेत्र में दे था आम व्यवहार कर जाना काश सहित आउ को कंडीशन थे व्यवहार कर भिडियो शेष पर्यटन देखो जानतु मैकबेरी सिरप विषय में चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करूँ बेल आइकन प्रेस करूँ। आसतु बंधु मैंने आलोचना करवा मैकबेरी सिरप विषय। मैकबेरी सिरप टी कौन बंधु मैंने आपको मैक्लोड्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड प्रस्तुत करुच्ची। बोतल ये 100 ml बोतल 100 ml बोतल को 119 टंका 75 पैसा आसूँ। आउ गोटे प्लस पॉइंट ये हूँ सुगार फ्री नॉर्मल लोक खाईपर डायबिटीज लोक खाईपर ता सहित स्ट्रॉबेरी फ्लेवर गोटे गोटे सिरप खाऊ आपको पिता लगुव कि गोटे गोटे सिरप टे कड़ा लगुव किंतु जेहेतु ये हूँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर टेस्ट भी बढ़िया। आउ जाना कौन कौन एथर मिसिक अच्छे इनग्रेडिएंट्स सब कौन कंपोजिशन कौन सब अच्छी एथर देखा डेक्स्ट्रो मेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड एथर रोचे आपंकर 10 mg। नंबर 2 रे रोचे आम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg। क्लोरोफिनारमाइन मिलेट रोचे आपंकर 5 mg एवं लास्ट रोचे फिनाइलप्राइन हाइड्रोक्लोराइड रोचे आपंकर 1.5 mg। बंधु मैंने जानिले जो कंपोजिशन बा कौन कौन मिसिक रोचे बंधु मैंने यूजेस विषय जानिबा बा व्यवहार विषय जानिबा कौन पे व्यवहार कर जाई थाए ये हूँ आपंकर डॉक्टर को एडवाइस देता व्यवहार करने को रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट एडवाइस देता आपंकर काश देता ये मुख्य जिनस हूँ काश व्यवहार कर जाए किंतु जदि आपंकर डस्ट एलर्जी जनित थंडा हो क्षेत्र में दी जाए ता सहित आपंकर काश जो पेला हो क्षेत्र दी जाए शुखिला काश हो दी जाए ये कौन करे ना हूँ आपंकर जो कफटा थाए सेटा को मेल्ट कर पूरा पतला कर दिए जोटा कि आपंकर क्लीयर होगापी भल साहय करता है। आपंकर मुख्य जिनस ये हूँ काश बहुत बढ़िया सिरपटी जानिले बंधु मैंने यूजेस विषय कौन पे व्यवहार करवा व्यवहार हूँ मुख्य जिनस काश बहुत भल सिरपटी आपंकर शुखिला काश काम करें थंडा काश बा वेट कफ काम करें। आउ साइड इफेक्ट सब जिनस अच्छी यार अच्छी कौन हुए ना बेले बेले इरिटेट लगे कि आपंकर पेटटा गोटे गड़बड़िया लगे कि बांती बांती लगे मुंड बुलिया भाया लगी था कि ओठ सुखी जाए ये कम केस देखा जाए जदि औषध व्यवहार कर केस देखा औषधटी बंद कर डॉक्टर परामर्श करूँ। डोजेस बंधु मैंने आडल्ट डोज 10 ml दिन को 3 थर खाली पेट खाईपर खाया खाईपर केते दिन व्यवहार करेंगे से आपंकर डॉक्टर कंडीशन देखी देता व्यवहार करने आउ पाइबे किपर जेहेतु भल जिनसटी भल कंपानी जिनसटी आप पाखे औषध दुकान सहज पाइपर। ठीक है बंधु मैंने आशा करुँच वीडियो भल लगी जब वीडियो भल लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे सांगसाथी मानक शेयर करेंगे। रोचे नमस्कार जय जगन्नाथ।